तो आपने ये वाले ब्रेड सैंडविच बहुत खाए होंगे, पर ये वाला यूनिक है। चलो बना। सबसे पहले हमें चाहिए ब्रेड और थोड़ा अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ी लाल मिर्च, थोड़ी चिली फ्लेक्स और थोड़ा सॉल्ट और थोड़ा सा हमें चाहिए मिल्क और ऑफकोर्स 2 एग्स चाहिए। तो दोनों अंडों को हमें एक बोल में लेके फेंट लेना है। फिर उसके अंदर हमें ऐड करना है अदरक लहसुन का पेस्ट, फिर बाद में रेड चिली, फिर बाद में थोड़ा सॉल्ट और थोड़ी चिली फ्लेक्स। फिर उसको मिक्स कर देना है अच्छे से। फिर उसके अंदर थोड़ा सा दूध ऐड करना है हमें, जितना मीन्स ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ऐड करेंगे। देन उसके बाद हमें ब्रेड्स के 2-2 स्लाइस करने हैं, 10 लाइक दिस। फिर हमें फ्राई पैन में थोड़ा ऑयल लेना है और हर जगह उसको स्प्रेड करना है। फिर बाद में जो हमारे स्लाइस हमने ब्रेड के लिए थे उसको उसके अंदर डिप करना है और डायरेक्ट फ्राई पैन पे छोड़ देना। बोथ साइड से हम उसको अच्छे से फ्राई करके ले लेंगे हल्की आंच पे, और फिर रेडी है हमारा। तो ये थोड़ा यूनिक है और बहुत इजी है इसको बनाने के लिए। आई होप आपको अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें।